नाजरीन जो ट्रैक्टर 44 तो नवे आ चैनल सबसक्राइब कर लो। नाजरीन दोस्तों अज देख लो आ दो ट्रैक्टर लगे आ लोडर लगे इन्हों के अगे। लोडर की परफॉर्मेंस मैं थोड़ी थोड़ी जी दिखा देव। नीरी सारा पत्थर आ मिट्टी पत्थर रलिया वा यह लदन लए आ ट्रालियां ते यदी वीडियो दिखा लूँगा मैं थानू। वीडियो आखिर तक देखियो। आ देख लो जी टायर टायर इन्होंने दूजे पाए आ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ असली टायर ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਪਿੰਡਲ ਜਿਹੜੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦੇ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਆ। दोस्तों ट्रैक्टर हैगा 2005 मॉडल MF 385 और देख लो हाले भी स्लिप करने लगे पिछले टायर। हालांकि चंगा भला भार रखा है पिछे इन्होंने फिर भी स्लिप करता अगे लोड इन्ना ज़्यादा होंगे ता करके कहना कभी दूजे लो तीजे लो भरते हैं हाई च भी उदा गांह पिछा हाई च करते हैं तो भरन लगे उतों दूजा तीजा लो ला लेंगे। दोस्तों वो है 385 आ है 375। इन्हें टायर भी देख लो असली लाए आ। कहता सीगा कि 2-3 दिन पहलों इसका स्पिंडल टुटा वा दूजे ने जो देखे असली मॉडिफाइड दूजे टायर लाए थे।